हेलो दोस्त। आप नमस्कार। आप समझ गए होंगे थंबनेल से किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। चलिए आप देखते हैं। आप एक अस्ताकाइंड डीएक्स के हम लोग बारे में बात करेंगे। ठीक है, इस प्रोडक्ट का नाम अस्ताकाइंड है जो लाइफ स्टाइल बनाती है। इसके पहले इसका रेट के बारे में देख लेते हैं। 78 रुपये 65 पैसा मीन्स 77 को आपको पड़ जाएगा। कंपनी देख बता दी आपको, लाइफ स्टाइल की है। इसका कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। डेक्स्ट्रोमेथेरोफोन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरोफेनिरमाइन मेलिएट एंड फिलिनमाइन हाइड्रोक्लोराइड सिरप है जो ड्राई कफ के लिए यूज है। कैसा भी आपको खांसी हो, कितना भी ज़्यादा खांसी हो, ये ब्रांड है, ब्रांड कंपनी का है। कैसा भी खांसी आएगा आपको इसमें काम आएगा, बेटर काम करता है। ये प्रैक्टिकली देखा गया है, क्योंकि मैं भी एक फार्मासिस्ट के आता हूँ, फार्मासिस्ट हूँ, यूज करता हूँ, देता हूँ पेशेंट को। इसका रिव्यू बहुत अच्छा आता है। इसका साइड इफेक्ट के बारे में बात करते हैं। इसका साइड इफेक्ट कुछ है ना के बराबर। साइड इफेक्ट मेनली नहीं पाया गया। ये भी हो सकता है किसी किसी पेशेंट में, जैसे कि सर में दर्द, उल्टी, पैखाना। ये आप देखिए, लाइफ स्टाइल है, ब्रांड है। देखिए कैप में हाई ml दिया जाता है, 5 ml, फिर 10 ml। बड़ों के लिए 10 ml। ये 10 ml मैं प्रीफर नहीं करूँगा, क्योंकि आप जो कैसे डोज लेना है, डोज के बारे में मैं नहीं बता पाऊँगा बिल्कुल। क्योंकि आप डोज लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से या फार्मासिस्ट से संपर्क कर ले। इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा। बस ये कह दिया, बड़े लोग के लिए 5-10 ml लेना है 3 टाइम, सुबह शाम दोपहर। पर यह भी आप सलाह एक बार डॉक्टर से जरूर ले लीजिएगा। ये दवा पीकर आपको खाना खाने के बाद लेना है। दवा पीकर पानी नहीं पीना है। दवा खाने के बाद पानी नहीं पीना है, कम से कम आधा घंटा तक। ठंडा चीज़ नहीं खाना दवा खाते समय। जब आप दवा ले रहे हैं, जब दवा जितना प्रेयर कीजिए तभी दवा सूट करेगा आप में, अन्यथा नहीं करेगा, कभी नहीं काम करेगा। ये ड्राई कफ सिरप है। ये कहाँ से कर सकते हैं आप? कहीं से ऑनलाइन या फार्मासिस्ट या मेडिकल शॉप से खरीद सकते हैं, आसानी से मिल जाएगा। कहीं पर दुकान पर जाइएगा, आपको आसानी से मिल जाएगा। चलिए अभी इतना ही तरह से नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करेंगे। थैंक यू।